पूपी की शरारतें कभी खत्म नहीं होती। मुर्गी माँ, चील और कौवे को देखकर पूपी को भी उड़ने की इच्छा हुई। चलो देखते हैं पूपी ने क्या किया। पूपी और चिड़िया। क्या बात है पूपी, आज तुम बहुत खुश लग रहे हो। मैं तो हमेशा खुश रहता हूँ। तुम दोनों आओ ना, खेलने चलेंगे। अच्छा मजाक है, तुम्हारे साथ खेल नहीं, हमको खाना ढूंढना है। अगर मेरे भी पंख होते तो मैं भी फुर्र उड़ जाता। मुर्गी माँ, बच्चों के साथ कहाँ जा रही हो? हम तो सब खाना ढूंढ रहे हैं, तुम्हारी तरह हमेशा खेल नहीं सकते। मुर्गी माँ, आप गौरैया की तरह उड़कर खाना नहीं ढूंढ सकती। हमेशा चूजों को साथ लेके थोड़ी चलते हैं। अच्छा मजाक है। पूपी बेटा, मैं गौरैयों की तरह उड़ नहीं सकती। क्या आप उड़ नहीं सकती? तो फिर आपके पास पंख क्यों हैं? हाँ, हमारे ये पंख उड़ने के लिए हैं, लेकिन हम गौरैयों की तरह नहीं उड़ सकते ना, बस थोड़ी सी दूर उड़ सकते हैं, थोड़ा सा बस। अच्छा, अब समझा। मुर्गी माँ इतना ही उड़ सकती है। अरे, मुझे देखकर तुम डर के क्यों भागी थी? मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा। तुमको देखकर तो मैं डर गई थी। तुम हमेशा तैरती क्यों रहती हो? तुम्हारे पास पंख है ना, तो फिर उड़ती क्यों नहीं? मेरे पास पंख है, पर मैं इतना भी नहीं उड़ सकती। हम बत्तखों को पानी में तैरना बहुत पसंद है। अरे कौवे, मुर्गी माँ की तरह तुम भी जमीन पर चढ़ के खाना क्यों नहीं ढूंढते? क्यों? जब मैं उड़ सकता हूँ तो मैं क्यों चलूं? उड़ते उड़ते खाना ढूंढना मुझे पसंद नहीं है। काश मैं भी चिड़ियों की तरह आसमान में उड़ पाता। ये चील हमेशा आसमान में ही रहती है। इस तरह उड़ने में कितना मजा आता होगा, इसलिए शायद वो नीचे नहीं आती। एक छोटी सी तितली तक उड़ सकती है। मुझे भी उड़ना है, मैं भी उड़ना चाहता हूँ। क्यों तुम इतनी शरारत करते हो पूपी? पंख के बिना तुम कैसे उड़ सकते हो? सिर्फ चिड़िया उड़ सकती है। ना मुझे पंख चाहिए, ना मुझे उड़ना है। नाराज मत हो पूपी बेटा, हम चिड़ियों को तुम्हारी तरह भाग दौड़ करना नहीं आता। तुम्हें अपने हुनर पर गर्व होना चाहिए।